नाए भाई संतान सैया हो रही है बदनामी। आंखों में आंसू भर के अपने पिया के पैर पकड़ के बोले, स्वामी भगवान ने सब कुछ दिया लेकिन एक कमी अधूरी रह गई जीवन की। सबसे बड़ी कमी ये है मेरे जीवन में कि भगवान ने कोई एक चिराग नहीं दिया जो मेरे परिवार को रोशन करता, मेरे परिवार को रोशनी देता। मैं ये सोचती हूँ हमारे तुम्हारे मर जाने के बाद राजकाज को कौन संभालेगा। राजा कहने लगे, अरे पगली, पुत्र देना है ना देना दे करके छीन लेना, ये सब परम पिता परमात्मा के हाथों में है, हमारे आपकी बस की बात नहीं है। भगवान चाहे कमल जैसे फूल में ब्रह्मा की उत्पत्ति हो सकती, भगवान की कृपा से कौरव पांडवों जैसी सेना तैयार हो सकती। हो सकता हमने आपने पूर्व जन्म में पाप किए हो, संतों को सताया हो, ब्राह्मणों का धन छीना हो, गौ हत्या की हो, भगवान ने समय प्राश्चित करने का हमें दिया। रानी बोली, महाराज कोई उपाय? राजा बोले, देखो अब तो मेरे जिंदगी में सुख चैन है नहीं, प्रिय जिंदगी के थोड़े दिन और से वो भी धीरे धीरे गुजार लो, रोने से काम नहीं चलेगा। लेकिन एक बात तो कहेंगे रविंद्र भ्राता से,